हेलो गाइज, वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं राजू बाइक मैकेनिक यूट्यूब चैनल। आज इस वीडियो में आपको होंडा एक्टिव का इंजन फिटिंग करना सिखाएंगे, कैसे फिटिंग करना है। मैंने इसके इंजन के चैम्बर को क्लीन करके रखा हुआ है। तो ये होंडा का पार्ट्स पड़ा हुआ है। होंडा का जितना भी एक्टिव में पार्ट डाल रहा हूँ वो होंडा का जेन्युइन पार्ट्स है, सभी पार्ट, लोकल पार्ट्स कोई भी नहीं है। तो ये इनका पार्ट्स है, जितना भी फिटिंग हुआ है इंजन का वो पार्ट्स पड़ा है। और ये इनकी सिलेंडर किट है जो जेन्युइन होंडा कंपनी की है। तो ये सिलेंडर किट नहीं डाल रहा हूँ मैं। और ये इतना इस पार्ट्स है इंजन का ये पड़ा है, मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर रखा है। दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरू करने से पहले एक छोटी रिक्वेस्ट है, आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक और शेयर जरूर करें। ये होंडा एक्टिवा का मेन चैम्बर है जो क्लच साइड का, इसमें हम पहले क्रैंक को असेंबल करेंगे। तो पहले मैं आपको इसका साउंड है वो चेक करवा देता हूँ, पहले का साउंड कैसा था। टाइमिंग चेन को लगाना है, ये होंडा की चेन में टाइमिंग चेन को क्रैंक लगाने से पहले आपको टाइमिंग चेन लगाना है यहाँ पर, ताकि बाद में लगाने में दिक्कत ना हो। और पहले आपको यहाँ पर टाइमिंग चेन लगाना है। यहाँ पर टाइमिंग चेन लगा लिए, उसके बाद आपको क्रैंक को लगाना है यहाँ पर। वो दोनों बेरिंग को ऑयल से लुब्रिकेट कर लेना है। और ये साइड है, टाइमिंग चेन है उस साइड में रखना है आपको। इसका नीचे की साइड में बिठा देना ऐसे। तो मैंने एक क्रैंक लगा दिए, उसके बाद आप टाइमिंग को लगा देना है। यहाँ पर टाइमिंग चेन लगा दिए मैंने, और उसके बाद में दूसरे चेम्बर को लगाना है। ये राइट साइड का चेम्बर है, इसमें पहले आपको ऑयल सील को लगाना है। यहाँ पर जो मैग्नेट साइड लगता है उस सील को लगाना है, ये ऑयल सील है। ऑयल सील लगाने से पहले आपको ऑयल से लुब्रिकेट कर लेना है। तो इस तरह से आपको इस उठा देना है। तो दोस्तों, इसमें जो प्लेन साइड है वो मैग्नेट साइड में रखना, नीचे की साइड में जिस साइड में स्प्रिंग लगा हुआ है वो ऊपर की साइड में रखना, मतलब अंदर की साइड में रखना है। तो ये स्प्रिंग है, इस साइड में रखना है, ऊपर की साइड में। तो इस प्रकार से आपको इस सील को अंदर बिठा देना है। यहाँ पर ऑयल से लुब्रिकेट करना, तो मैंने लुब्रिकेट करा, आप लुब्रिकेट करके लगा लेना, हाथ से इसके अंदर बैठ जाएगी। तो मैंने इसमें ऑयल सील लगा दिए, अभी उस दूसरे चेम्बर को फिट करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर इसमें दो प्लेन डावल है, ये इस प्रकार से दो प्लेन डावल, इस प्लेन डावल को लगाना है यहाँ पर चेम्बर के अंदर। एक इस साइड में लगाना है यहाँ पर, और दूसरी इस साइड में लगाना है यहाँ पर। उसके बाद आपको यहाँ पर गैस कट लगाना है। गैस कट नहीं लगता है, जो गत्ते का गैस कट, तो वो गैस कट नहीं लगता, इसमें 3 बॉन्ड लगानी पड़ती है। तो मैं 3 बॉन्ड लगा रहा हूँ, जिससे मैं लगा रहा हूँ उसी तरह से आप लगा लेना। दूसरे चैम्बर को लगाना है, इस चैम्बर को यहाँ पर लगा देना। जो ये साइड है अंदर की साइड में रखना है, जो इस साइड को बाहर की साइड में रखना है। इस प्रकार से आपको लगा देना है यहाँ पर। ये भी इसके बोल्ट है, वो बोल्ट लगाएंगे। अभी इसके चैम्बर के बोल्ट को लगाना है। ये इसके बोल्ट है, 7 बोल्ट है। एक सबसे बड़ा बोल्ट है और 3 बीच वाले हैं, और 4 बोल्ट सेम है। तो इसमें सबसे बड़े वाला बोल्ट इस साइड में लगाना है यहाँ पर, और उससे 2 छोटे हैं, एक यहाँ पर लगा देना इस साइड में जहाँ ऑयल निकालना उस साइड में, और एक इस बोल्ट को यहाँ पर लगा देना है। और ये 4 सेम बोल्ट है बराबर में, इस बोल्ट को एक इस साइड में लगाना है, और दूसरा यहाँ पर लगा देना है, और तीसरा इस साइड में लगाना है, और 4 नंबर है इस साइड में यहाँ पर लगा देना है। और तो इसको अच्छी तरह से आपको टाइट कर देना है 10 नंबर बोल्ट को। मैंने 7 बोल्ट इसके चैम्बर के बोल्ट टाइट कर दिए अभी। उसके बाद में ऑयल पंप को लगाना है। ऑयल पंप लगाने से पहले यहाँ पर ही 2 प्लेन डावल है, इस प्लेन डावल को यहाँ पर लगा देना है। एक इस साइड में लगानी और दूसरी इस साइड में लगा देना है।
उसके बाद ये ऑयल पंप को लगा देना है। ऑयल पंप लगाने से पहले आपको ऑयल से लुब्रिकेट कर लेना है और इस नट को टाइट कर देना है। ये साइड दिख रही है वो नीचे की साइड में रखना है, जो ये प्लेन है ऊपर की साइड में रखना है। तो इसको इस तरह से आप लगा देना है। यहाँ पर जैसे मैं लगा रहा हूँ इसी तरह से आप लगा देना। लगा दिया मैंने। उसके बाद इसके दो 10 नंबर के बोल्ट, उस बोल्ट को लगाना है। ये इनके 10 नंबर बोल्ट है, इस बोल्ट को यहाँ पर लगा देना है और इनको अच्छी तरह से टाइट कर देना है। टाइट करने के बाद इंजन ऑयल दे देना है इस पंप को स्टार्ट करने ताकि सूखा ना चले। उसके बाद आपको ऑयल पंप की जो गरारी है इस गरारी को लगाना है। इस गरारी को लगाने से पहले यहाँ पर एक पिन है, उस प्रकार से ये पिन है, इस पिन को लगा देना है। जो ये कट का निशान बना है अंदर की साइड में जो ये पिन है ऊपर की साइड में इस प्रकार से आपको लगा देना है। इसे इस तरह से लगा देना है और इसको पंप को यहाँ पर से अंदर लगा देना है, ये गरारी को पंप के अंदर। और ध्यान से लगाना है इस गरारी को, प्लास्टिक होती है टूट जाती है कई बार धक्का करते हैं तो मैंने लगा दिया अभी। उसके बाद में यहाँ पर इसकी जो गोल्ड प्लेट है उस प्लेट को लगा देना है। ये प्लेट है, इसके में अंदर एक ऑयल रिंग लगता है, इस ऑयल रिंग को लगा देना है। तो मैं इसमें बदला चेंज नहीं कराया, तो पुराने वाला ऑयल रिंग है इस पुराने को लगा रहा हूँ। तो इसमें मैं 3 बॉन्ड लगा रहा हूँ। 3 बॉन्ड इसलिए लगा रहा हूँ ताकि ये बाद में चलने के बाद लीकेज ना हो। तो आप इसमें या ऑयल रिंग को चेंज कर देना है या इसमें 3 बॉन्ड लगा देना है, लीकेज ना हो। तो मैं इसमें 3 बॉन्ड लगा रहा हूँ, तो आप ही लगा लेना। चारों तरफ लगाना है ऐसे अच्छी तरह से, ज़्यादा नहीं लगाना है, नॉर्मल सा लगाना है। इस प्लेट को लगाने का तरीका एक डॉट का निशान बना ऊपर की साइड में, इस साइड में यहाँ पर इसमें 2 नट लगे हैं, इसमें 10 नंबर जुड़ी, उसको नीचे की साइड में रखना है। इस साइड में ऐसे लगाना है इस तरह से। तो ये बैठ गया अंदर। उसके बाद हम इसके 10 नंबर बोल्ट, उस बोल्ट को लगाना है। तो इसमें इस प्रकार से बोल्ट है 10 नंबर, एक इसमें बड़ा है और एक छोटा है। तो बड़े वाला इस साइड में लगाना है यहाँ पर, और जो छोटा बोल्ट है इस साइड में रखना है और फिर इस बोल्ट को टाइट कर देना है। उसके बाद आपको मैग्नेट कॉइल, उस कॉइल को लगा देना है। तो ये वायर है नीचे की साइड में रखना है। पहले आपको ये रबड़ है, इस रबड़ को यहाँ पर लगा देना है। इस तरह से आपको फिटिंग करना है। और उस वायर को यहाँ पर लगा देना है, इससे फिटिंग कर देना है। वायर को ये पिकअप कॉइल है, पिकअप कॉइल को नीचे की साइड में रखना है इस तरह से। फिर यहाँ पे इसमें बोर्ड लगा देना और इस पिकअप कॉइल ये पत्ती है, इस पत्ती को लगा देना है यहाँ पर। इस पत्ती को इस तरह से आपको लगाना है। ये जो नीचे की साइड में रखना है, जो इस वायर को लॉक करने के लिए। उसके बाद में यहाँ पर इसमें पिकअप कॉइल ये 8 नंबर के बोल्ट, इस बोल्ट को लगा देना है। उसके बाद में वहाँ पे एक वायर के लिए एक पत्ती लगती है, जो इस प्रकार से ये पत्ती है। और उस पत्ती के अंदर ये 5 mm की बोल्ट लगता है। और उस पत्ती को जो प्लेन है वो नीचे साइड में लगाना है, जो साइड में रखना है। कार से यहाँ पर इस पत्ती को यहाँ पर लगा देना है और इसको 5 mm की से टाइट कर देना है। उसके बाद में यहाँ मैग्नेट कॉइल है, इसके बोल्ट लगाने। तो ये 8 नंबर की बोल्ट है, इस बोल्ट को यहाँ पर लगा देना है और इसको अच्छी तरह से टाइट कर देना है। बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लगाना, जो अपना उसी को लगाना और इन दोनों बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देना। दोनों बोल्ट को बराबर में टाइट करना है, आगे पीछे नहीं करना है।
उसके बाद में आपको मैग्नेट लगाना है। तो मैग्नेट लगाने के लिए यहाँ पे एक क्रैंक की मैग्नेट काटर लगी होती है, उस काटर को लगा देना है। तो मैंने इसमें निकाली तो निकली नहीं, तो इसमें काटर लगी हुई है पहले से। उसके बाद मैं ये मैग्नेट को यहाँ पर लगा रहा हूँ। यहाँ पे इसमें जो लाइन बनी हुई है इस साइड में, तो यहाँ पे इसके सामने रखनी बिल्कुल काटर के। तो यहाँ पर लगा दिया मैंने मैग्नेट। उसके बाद में यहाँ पर एक मैग्नेट की यहाँ पर वासल है, इस वासल को लगा देना है। वासल मैंने लगा दिया। उसके बाद यहाँ पर 14 नंबर का एक बोल्ट है, उस बोल्ट को लगा देना है। मैग्नेट को बोल्ट को टाइट करने एक पुलर की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर एक पुलर लगा लेना है, और पुलर लगाने के बाद इस बोल्ट को टाइट करना है 14 नंबर पाने से या गोटी से। उसके बाद आप मैग्नेट को टॉप पर करना है। यहाँ पे इसके टी का मार्कर है, इस लाइन के बिल्कुल सामने रखना है यहाँ पर। और इसमें पिस्टन लगा हुआ नहीं है, तो पिस्टन होता है, ये पिस्टन भी टॉप पर हो जाता है, तो इसमें क्रैंक है, तो पिस्टन में लगाएं। तो अभी इसमें मैग्नेट है टॉप पर है। उसके बाद आप फैन है, इसके मैग्नेट के फैन को लगाएंगे। ये फैन, इस फैन को लगा देना है। यहाँ पे इसका मार्कर दिख रहा है थोड़ा सा, यहाँ पर अलग से निशान बना हुआ है, तो इस निशान को इस साइड में रखना है यहाँ पर, इस तरह से। यहाँ पर ऊपर की साइड में इस तरह से आपको लगा देना है यहाँ पर। यहाँ पर रखना है इस निशान को, यहाँ पर रखना। उसमें इस फैन के 10 नंबर के बोल्ट है, इस प्रकार से ये बोल्ट है, इस बोल्ट को यहाँ पर लगा देना है। तीनों बोल्ट को अच्छी तरह से टाइट कर देना है 10 नंबर टी पानी से। अभी इसमें पिस्टन को लगाएंगे। पिस्टन पहले आपको यहाँ पर इसमें 2 प्लेन डावल है, इस प्लेन डावल को यहाँ पर लगा देना है। प्रकार से एक डावल है, एक इस साइड में लगानी है यहाँ पर, और दूसरी इस साइड में लगा देना है, ऊपर की साइड में। तो दोनों डावल में लगा दिए। उसके बाद आपको गैस कट लगाना है, तो पेपर गैस कट है, इस गैस कट को लगा देना है। यहाँ भी डबल निशान होल दिख रहे हैं, वो नीचे की साइड में रखना है, जो इसे मार्कर है वो इस साइड में रखना है। इस तरह आपको गैस कट को लगा देना है। और चैन को इसको अंदर से निकाल लेना है इसे। गैस कट लगा दिए। अभी पिस्टन लगाने से पहले इसे गजन पिन को चेक कर लेना है, यहाँ इसमें लूज या टाइट तो नहीं है। तो इसमें देखो प्रॉपर काम करिए। इसमें ऑयल भी लगा लेना है, इंजन ऑयल। तो ये इसमें सही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी इसमें पिस्टन को लगाएं। तो पिस्टन में पहले इसमें एक लॉक लगाना है इस साइड में। मैंने लॉक पहले से लगा रखा है, तो इस साइड में लगाया नहीं मैंने। तो रिंग में, तो इसके रिंग के बाद वीडियो देखना है आपको, मैंने आई बटन में आपको मिल जाएगी वीडियो, या डिस्क्रिप्शन वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से लिंक जाकर आप ओपन करके देख सकते हो। जो आई एन है ऊपर की साइड में रखना है, जो बड़ा बाल है उस साइड में, जो छोटा बाल है वो नीचे की साइड में रखना है, जो मार्कर है तो इसको ऊपर की साइड में रखना है। तो स्पिन को ऑयल से लुब्रिकेट कर लेना है। तो आई एन है ऊपर की साइड में रखना है, जिस साइड कार्बेट लगता है उस साइड में लगाना है। तो इस तरह से आपको लगा देना है यहाँ पर। उसके बाद में इसका एक लॉक है, उस लॉक को लगाएंगे पिन, गजन पिन का। इस प्रकार से ये लॉक है। और पहले यहाँ पे लॉक लगाने से पहले आपको एक कपड़ा लगा लेना है, ताकि ये लॉक निकले तो अंदर ना चला जाए, इसलिए यहाँ पर एक कपड़ा लगा लेना है ऐसे। इस लॉक को यहाँ पर लगा देना है। तो ये साइड है, नीचे की साइड में रखना है। इस तरह से आपको लगा देना है यहाँ पर। और इसको अंदर बारीक पेचकस से बिठा देना है इसके अंदर। तो मैंने लॉक लगा दिया इसमें अच्छी तरह से। दोनों साइड को ऑयल को, लॉक को चेक कर लेना है।
दोनों साइड इस तरह पिंच से आपको चेक करना बारीक पेचकस से। उसके बाद में और सिलेंडर किट को लगाना है। तो सिलेंडर किट लगाने के लिए इंजन ऑयल से इसको लुब्रिकेट कर लेना है और अच्छी तरह से लुब्रिकेट करना नए ऑयल से। तो उसके पिस्टन पर थोड़ा बहुत उसको भी लुब्रिकेट कर लेना है, लगाने में दिक्कत ना हो पिस्टन सिलेंडर किट के अंदर। दोस्तों ये साइड टाइमिंग साइड चैन है उस साइड में रखना है आपको। तो इस प्रकार से आपको लगा देना है यहाँ पर। तो इस पिस्टन को पहले आपको नीचे की साइड से लगाना थोड़ा सा इस प्रकार से, और फिर इसको अंदर की साइड मूव कर देना है। तो इसमें बिठा दिया अभी। उस टाइमिंग चेन को इस साइड से आपको यहाँ पर आगे की तरफ निकाल लेना है। फिर ये पीछे की साइड मूव करना है, किट को यहाँ पर पास में लगा देना है यहाँ पर। तो सिलेंडर किट मैंने बिठा दिया इसके अंदर। दोस्तों ये सिलेंडर किट मैंने बोर नहीं करवाई है, सिलेंडर किट मैं नई डाल रहा हूँ स्कूटी के अंदर। तो होंडा की जेन्युइन सिलेंडर किट है, इसकी MRP है 3490 MRP है। दोस्तों ये मैंने बोर नहीं कराया, इसका बोर पहले पुराने 75 नंबर निकला था, इसमें 100 नंबर बोर था, इसलिए मैंने नहीं करवाया। तो इसमें मैं नई किट डाल रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर हेड गैस्केट और हेड को लगाना है। पहले आपको टाइमिंग चेन गाइड लगा लेना है। ये गाइड, इस गाइड को ऊपर की साइड में जो ये साइड है टाइमिंग चेन उस साइड में रखना है, ये इसका टेंशन पंप लगता है उस साइड में रखना है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर लगा देना है इसे। इस होल में लगाना है यहाँ पर। इसके अंदर एक बोल्ट है, ये इस बोल्ट को लगा देना है, 8 नंबर Allen की वाला बोल्ट है। और इसमें एक ओल्डिंग है, जो ओल्डिंग को लगा देना है, मैंने पहले से लगा रखा है। तो इसको यहाँ पर लगा देना है, इसे 8 नंबर Allen की इसको टाइट कर देना है। टाइट कर दिए। उसके बाद दूसरा टाइमिंग चेन पैड है, इस पैड को लगा देना है यहाँ पर। इस पैड को यहाँ पर लगाना है। ये साइड है, ये साइड ऊपर की साइड में रखना है, और ये साइड अंदर की साइड में, इस साइड में जो ये साइड है जहाँ यहाँ पर लाइन बनी है, ये ऊपर टाइमिंग चेन है उस साइड में रखना है। जिस साइड प्लेन है वो नीचे की साइड में रखना है। इस तरह से आपको यहाँ पर लगा देना है, जैसे मैं लगा रहा हूँ इसी तरह से आप लगा देना। ये टाइमिंग चेन पैड लगा दिए। उसके बाद में आपको हेड की प्लेन डावल उस डावल को लगा देना है। ये प्लेन डावल है, इस प्लेन डावल को उसके बाद में यह सिलेंडर के हेड की वो प्लेन डावल है, वो डावल लगाने इस प्रकार से डावल है। एक डावल इस साइड में लगाना है यहाँ पर, और दूसरी इस साइड में लगाना नीचे की साइड में। उसके बाद में आपको हेड गैस्केट लगा देना है। ये हेड गैस्केट है, इस गैस्केट को यहाँ पर लगा देना है। ये साइड ऊपर की तरफ रखना है और ये साइड नीचे की साइड में रखना है। इस तरह से आपको लगा देना है यहाँ पर। टाइमिंग चेन को अंदर से निकाल लेना है। इस तरह से आपको लगा देना है हेड गैस्केट। उसके बाद हम हेड को लगाना है, तो उसके बाद हम हेड को लगाएंगे। दोस्तों हेड का आपको वीडियो देखना है तो मैं आपको अलग से वीडियो बना दूँगा, वहाँ से आप वहाँ देख सकते हो आपको। तो दोस्तों ये साइड कार्बेटर है, वो इस साइड में साइलेंस रखता है। ये जो टाइमिंग हेड कैम है, इसको टाइमिंग चेन की साइड में रखना आपको। तो इस तरह से आपको लगा देना है यहाँ पर। ये टाइमिंग चेन को इसको अंदर से निकाल देना है ऐसे। हेड लगा दिया अभी, और चेन को यहाँ पर लगा के छोड़ देना है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आपको 10 नंबर का बोल्ट है, उस बोल्ट को लगा देना है। इस प्रकार से ये बोल्ट है, दोनों सेम है, दोनों बोल्ट यहाँ पर लगा देना है। हेड सिलेंडर जॉइंट नट बोलते हैं इसको। तो इस नट को दोनों को अच्छी तरह 10 नंबर की चबाने से इसको टाइट कर देना है यहाँ से।
ज़्यादा टाइट नहीं करना है। पहले आपको टाइट ये बोल्ट करनी है, हेड सेट स्टेड हेड की जो स्टेड है उसको टाइट कर देना है। उसके बाद में ये साइड हेड सेट जॉइंट नट को टाइट करना है। अभी इसके हेड के जो बोल्ट है 4 बोल्ट को लगाना है। उसके बाद ये 4 बोसल इस बोसल को लगा देना है यहाँ पर, चारों बोसल सेम है। उसके बाद यहाँ पर इसके बोल्ट है 13 नंबर की, ये बोल्ट लगा देना यहाँ पर। तो मैंने हेड के वो नट चारों बोल्ट मैंने टाइट कर दिया। उसके बाद हमारा टाइमिंग जो गरारी है उस गरारी को लगाएं, उस टाइमिंग मिलाना है और टाइमिंग चेन लगाना है। तो टाइमिंग चेन लगाने से पहले आपको पिस्टन को टॉप पर करना है। दोस्तों पिस्टन को टॉप करने के लिए यहाँ पर एक लाइन बनी हुई है, टीक मार्कर लगा हुआ है, तो यहाँ पर एक लाइन है चैम्बर, तो इस लीक को यहाँ पर सामने रखना है बिल्कुल। और दूसरी साइड में यहाँ पर इसका डॉट का निशान बना हुआ है फैन पे, तो इस ये डॉट का निशान बिल्कुल नट के बिल्कुल सामने रखना है, जहाँ पर चूड़ी लगी है इस सामने बिल्कुल रखना है यहाँ पर। फिर ये टाइमिंग मिलाना है आपको, यहाँ पर लगाने के बाद पिस्टन टॉप पर आ जाता है। तो दोस्तों भी टाइमिंग मिलाते हैं इसकी। तो टाइमिंग राइट लगाने के पहले से आपको इस कैम को टॉप पर करना है, जहाँ यहाँ पर इसका डॉट का निशान है इसके नट के बिल्कुल सामने रखना है आगे की साइड में। यहाँ पर एक कैम पर कट लगा हुआ है, जो ये गरारी लगती है यहाँ पर लगती है, तो इस नट के सामने रखना है बिल्कुल। और ये इस गरारी को ये जो लाइन बनी है इस लाइन को बिल्कुल यहाँ पर बिल्कुल बराबर में रखना है। 2 नंबर नीचे की साइड में रखना है, 1 नंबर ऊपर की साइड में रखना है। KWP मार्कर लगा है वो यहाँ नट के ऊपर की साइड में बिल्कुल सामने रखना है। तो ये गरारी इस प्रकार से आपको लगा देना है यहाँ पर। इस तरह से आपको ये गरारी लगानी है, जैसे मैं लगा रहा हूँ आपको इसी तरह से आप लगा लेना। और टाइमिंग मिलाने के बाद कैम के ऊपर लगा देना है आपको। तो प्रॉपर तरीके से मैंने टाइमिंग मिला दी है। उसके बाद आपके यहाँ पर 8 नंबर का बोल्ट है, ये बोल्ट यहाँ पर लगा देना है और दोनों को अच्छी तरह से टाइट कर देना है आप। दोनों बोल्ट इसके टाइट कर दिए। उसके बाद आपको टेप सेट करना है। टेप में साइड प्ले होनी चाहिए, ऊपर नीचे प्ले नहीं होनी चाहिए। तो मैं एक बार इसका टेप सेट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर टेंशन टाइमिंग चेन टेंशन पंप को लगाना है। यहाँ पर एक गैस कटे इस गैस को लगा देना है। और उसके बाद इस पंप को लगाना है। इस पंप को ये अंदर की साइड में कर लेना है, पहले इसको बोल्ट को खोल लेना है। और टाइमिंग चेन पंप को लगाने के टाइम दिक्कत ना हो इसलिए इसको अंदर की साइड में मूव कर लें। तो इस पंप को इस प्रकार से आपको लगा देना है यहाँ पर। और यहाँ इस पंप के 2 बोल्ट इस बोल्ट को लगा देना है। ये इसके 10 नंबर बोल्ट है, दोनों सेम बोल्ट है, तो दोनों बोल्ट को यहाँ पर लगा देना इसमें। और पंप के बोल्ट टाइट करने के बाद इस पंप को जो अंदर का टेंशन पंप है उसको नट को वापस खोल देना है। खोलिए तो इसकी नट बोल्ट को खोलने के बाद यही टाइमिंग चेन है वो पूरी टाइट हो जाती है। ये ऑटोमेटिक पंप होता है, तो इसको वापस करने को लगाने के बाद इसको ओपन कर देना वापस। उसके बाद यहाँ पर एक बोल्ट है, इस बोल्ट को यहाँ पर लगा देना है। उसके बाद में हेड कवर को लगाना है और इसके एक पैकिंग है, इस पैकिंग को लगाना है। ये गैसकेट है इसका, ये रबर रिंग है, इस रबर रिंग को के अंदर लगा लेना है। जो यहाँ पर ये होल बना हुआ है इस साइड में लगाना है आपको। इस तरह आपको इसे फिटिंग कर लेना है इसमें।
ये रबर रिंग होंडा जेन्युइन ही लगाना है, लोकल नहीं लगाना है। इस तरह से आपको फिटिंग कर लेना है। तो उसको इस तरह से आपको लगा देना है। यहाँ पर रबर रिंग लगाने के बाद ये साइड ऊपर की साइड में रखना है। यहाँ पर 8 नंबर का बोर्ड लगा है, एक पत्ती है यहाँ पर, पत्ती को ऊपर की साइड में रखना है, कार्बेट की साइड में। तो इस तरह से आपको लगा देना है यहाँ पर। तो ये अंदर अच्छी तरह से बैठ गया। अभी उसके बाद में इसके हेड कवर के 2 बोल्ट है, उस बोल्ट को लगाना है। इसी प्रकार से ये बोल्ट है, इस बोल्ट को यहाँ पर लगा देना है। एक बोल्ट इस साइड में लगा, यहाँ पर दोनों बोल्ट के अंदर 2 रबर रिंग सील है, उस सील को लगा देना है। तो दोनों बोल्ट को यहाँ पर लगा देना है और इसको 10 नंबर टीप आने से इसको टाइट कर देना है। हेड कवर इसके बोल्ट है वो टाइट कर दिए। बाकी क्लच है वो अलग से आपको वीडियो बना दूंगा, तो वहाँ से आप जाके देख सकते हो। दोस्तों मैं एक बार इसको कंप्लीट कर लेता हूँ पूरा, इसको बाद का आपका साउंड है वो चेक कराऊंगा कैसे साउंड बनाए। तो दोस्तों मैं एक बार इसको पूरा फिट कर लेता हूँ और उसके बाद चेसी के अंदर फिटिंग करेंगे। उसके बाद आप बाइक स्टार्ट करके आपका साउंड है। अभी बाइक का स्टार्ट करते हैं, इंजन बनाने के बाद साउंड देखते हैं कैसे बनाए। तो बाइक को स्टार्ट करते हैं दोस्तों, इग्निशन करते हैं ऑन। स्टार्ट हो चुकी है गाड़ी। तो इसमें साउंड है वो देखो कैसे साउंड बना है। तो अभी इसका साउंड बिल्कुल साइलेंट है। थोड़ा देखेंगे तो थोड़ा खींचेंगे, फिर देखते हैं आवाज़ कैसी आ रही है। बिल्कुल नई जैसी बाइक बन गई है, तो बिल्कुल भी कोई प्रकार का साउंड नहीं है, बिल्कुल साइलेंट बाइक है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।